फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल साक्षी फैमिली आर्ट एंड ब्लॉग में आप सबका स्वागत है। और बताइए कैसे हैं आप लोग। आई होप आप लोग अच्छे होंगे और मैं भी अच्छी हूँ। तो फ्रेंड, आज मैं एक और रिक्वेस्टेड वीडियो लेकर आई हूँ जी कि बहुत सारे कमेंट्स आ रहे थे बहुत दिनों से कि आप मिर्ची के साथ स्नीजिंग कीजिए। तो मुझे तो मिर्ची के नाम से ही डर लगने लगा कि मिर्ची से स्नीजिंग कैसे हो सकती है। तो फिर भी मैंने कोशिश की है आज मिर्ची से करने का। तो ये देखिए मैं इतने सारे मिर्ची लाई हूँ। ये देखिए, देखती हूँ मैं इसे नाक के अंदर नहीं, बस इसे स्मेल करके देखूंगी होता है कि नहीं। ऐसे तो मिर्ची के मार्केट में जाएंगे तो कितनी छींक आती है ना। तो मैंने सोचा देखती हूँ ट्राई करके होती है कि नहीं। तो चलिए फ्रेंड्स, शुरू करते हैं। ये है एक हैंकी। हैंकी तो बहुत ज़रूरी है। तो चलिए पहले इसी से ट्राई करती हूँ। और ये देखिए मैं ग्रीन चिली भी लाई हूँ। दोनों से ट्राई करती हूँ, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं। फनी वीडियो है ये, प्लीज़ बच्चे ट्राई ना करें और बच्चे को दिखाना भी नहीं चाहिए ये सब वीडियो। तो चलिए शुरू करते हैं। मुझे नहीं लगता होगा। हम सुरसुरी लगती है बट होती नहीं है। मुझे नहीं लगता होगा इससे मुझे। मैं अंदर नहीं डाल सकती। बहुत डेंजर होगा अगर ये। इससे तो पॉसिबल नहीं है फ्रेंड। चलिए इसी से ट्राई करती हूँ मैं, मिर्ची से। देखिए ग्रीन चिली है, तो इसे मैं डाल के देखती हूँ होता है कि नहीं। तो पीछे से आवाज़ आएगा, बाबू खेल रहा है रूम में, तो माइंड कीजिएगा, माइंड मत कीजिएगा। डर लग रहा है। एक चीख तो आ गई। हाँ, दो छींक आ गई। अब इस बार मैं इसमें ट्राई कर लेती हूँ एक बार, शायद आ जाए। हाँ। हाँ। आ गई फ्रेंड, इससे छींक आ गई मिर्ची से। तो बस और छींक नहीं सकती। तो आपकी रिक्वेस्ट पूरी कर दी हूँ मैं। तो फ्रेंड कैसा लगा वीडियो प्लीज़ ज़रूर बताइएगा। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कमेंट शेयर ज़रूर कीजिएगा। और भी कोई रिक्वेस्ट है तो आप भेज सकते हो, पॉसिबल होगा तो ज़रूर करूँगी। तो मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में फ्रेंड, तब तक के लिए बाय बाय।